हाय वन व्हाट्सअप। सो सिचुएशन कुछ इस तरह की है कि आज मेरी बॉन फायर पार्टी है और मैं अभी तक उसके लिए रेडी भी नहीं हुआ। सो यहीं पर रहिएगा, मैं अभी रेडी होता हूँ, फिर देखते हैं कि आज बॉन फायर पार्टी में क्या क्या होगा। सो स्टे कनेक्टेड। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। थैंक यू सो मच। तो चले चलते हैं। समझ रहे हो आप समझ रहे हो ना। Hey everyone, what's up? Welcome to my YouTube channel. So finally मैंने YouTube चैनल भी बना लिया और ये मेरा पहला व्लॉग है और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है। सो स्टे कनेक्टेड, चलते हैं अपने व्लॉग की तरफ। सो हमें हमारे व्लॉग के दौरान ये दो अजीब सी शक्लें मिली हैं, पता नहीं कौन से ये प्लैनेट से आए हुए लोग। आई डोंट थिंक सो। कौन है ये लोग, कहाँ से आ जाते हैं ये लोग? कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? और इन्हें मेरी बातों का बिल्कुल असर नहीं हो रहा कि मैंने क्या कह रहा हूँ। बस पागलों की तरह अपने फ़ोन में लगे हुए हैं, लेकिन इग्नोर दैम। अब हम लोग आगे चलते हैं कि क्या हो रहा है। सो गाइस ये देखें, तैयारियां चल रही हैं, हम कुछ ज़्यादा ही जल्दी आ चुके हैं। आई डोंट थिंक सो। सर ने वैसे मोबाइल मना किया था लेकिन मैं लिया है। सो अभी आप देख रहे हैं कि क्या है, अभी थोड़ी देर बाद भी देख लेंगे कि चेंजिंग्स क्या आई हैं। सो स्टे कनेक्टेड। सो गाइस मैंने यहाँ पे अपने कुछ फ़ैन भी देख लिए, जैसे कि ये लोग मेरे फ़ैन हैं। सच कह रहा हूँ भाई, आप मेरे फ़ैन हो। ये देखो मैं पंखा हूँ, ये देखो मेरा फ़ैन था ये। तो गाइस ये देख सकते हैं आप लोग, हमने यहाँ पे कुछ नशे भी देखे हैं। ओह माय गॉड, ये देखो गाइस, इनसे मिले। ये है चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। तो गाइस फॉलो करो इंस्टाग्राम पे। ये देखिए मेरा कितना अच्छा फैन है। इसको मैंने इस बात के लिए पूरे 100 रुपए दिए थे, इसलिए बोला है कि मुझे फॉलो करो। तो गाइस ये देख सकते हैं आप लोग, ये स्टोर्स है हमारे। दिस इज माई फर्स्ट एवर bonfire पार्टी, सो आई एम फीलिंग रियली एक्साइटेड। सो गाइस फाइनली मैंने अब मास्क पहन लिया है, तो आप लोग देख सकते हैं व्यू। पहले से काफ़ी ज़्यादा रश हो चुका है और हो सके है मेरे। सो गाइस अब हमारा वो मोमेंट आ चुका है जब हमने हमारे से मोबाइल खींच लेना है। सो वी आर फीलिंग रियली बैड, लेकिन क्या कर सकते हैं। इंसाफ करो यार, मेरे चुटके से कैमरा ऑफ था दोबारा। फॉलो करो, इसको लाइक करो। चुप करो। सो गाइस अब वो सो गाइस अब वो मोमेंट आ चुका है जब हम लोग बहुत सैड फील करने वाले, क्योंकि हमारा मोबाइल उन्होंने, क्योंकि अब परफॉर्मेंस होने वाली है और उन्होंने हमें मना किया है कि परफॉर्मेंस की वीडियो नहीं होनी चाहिए। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़। छोटे से वक्फे के बाद आपको मिलते हैं। हो सकता है कि हम आपको थोड़ा बहुत कुछ और दिखा दें। बहुत देर बाद इन्होंने मोबाइल दिया है, किसी परफॉर्मेंस की वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो सकी, लेकिन बॉन फायर की थोड़ी बहुत ही वीडियो मैंने अपने दोस्तों से मंगवाई है, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सो गाइस हमारा फंक्शन ख़त्म हो चुका है और अब जाके हमें मोबाइल मिले हैं। तो गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सेव कीजिएगा। मिलते हैं एक न्यू वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।